हेलो पीपल, व्हाट्स अप, वेलकम बैक टू शो कड़क रिएक्शन। मैं मोहम्मद शाविस। ओके, सो आज हम लोग रिएक्ट करने वाले हैं वन ऑफ द मोस्ट अवेटेड फिल्म, यस, ऑफ तमिल इंडस्ट्री, ऑफ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री। इस फिल्म का नाम है बीस्ट। बीस्ट जिसमें है तलपति विजय एंड पूजा हेगड़े इन द लीड रोल। यस, याद है हम लोगों ने इसका मोशन पोस्टर के ऊपर वगैरह रिएक्ट किया था, एंड यू गाइस हैव मेड सम बीजीएम आल्सो। वो एक्चुअली हम लोगों ने हमारे पुराने चैनल में किया था और बहुत उमदा रिस्पांस मिला था हमें। अनफॉर्चुनेटली इट्स बीन सिक्स मंथ्स, एंड जो अनाउंसमेंट में हमने एक्सपेक्ट किया था वो एक्सपेक्टेशन क्या आज उस तरीके का ट्रेलर हमें मिलेगा नहीं पता नहीं, लेट्स सी। बट थंबनेल इज लुकिंग कूल मैन, कूल, एंड 3 मिनट्स ट्रेलर, गोना एंजॉय। ऑलरेडी 73 लाख 4 आवर्स हो चुके हैं ट्रेलर आए हुए। लेस आई गेस, ओ 7.3 मिलियन, ओ माय गॉडनेस, ओके ओके ओके। आई वाज लाइक उस बाजी में। सो लेट्स स्टार्ट द रिएक्शन। उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल रिंग कीजिए फॉर मोर एंटरटेनमेंट, एंड यू कैन फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम, इसके लिए डिटेल्स हमने दिए। एग्जैक्टली, I just want to know what camera they have used. காலையில் நல்லா தூங்கிட்டு இருக்கேன், திடீர்னு 10:30 மணிக்கு ஒரு ஃபோனு. மிஸ்டர் மாதவ் சார், திஸ் இஸ் டு இன்ஃபார்ம் யூ தட் தி ஈஸ்ட் கோஸ்ட் மால் இன் சென்னை ஹஸ் பீன் ஹைஜாக்ட். ஓ, ஆனால் இதோட கடுப்பாறு விஷயம் என்ன தெரியுமா? இதில் டெரரிஸ்டுக்கும் கவர்மெண்ட்டுக்கும் நடுவில் நான் தான் பஞ்சாயத்து பண்ணணுமா? இதோட பழைய பில்டிங் கிடைக்கலையா? தும்முனா இடிஞ்சு உழுதுரும் போல இருக்கு. இல்லை, எமர்ஜென்சி ஆப்ரேஷன் சொன்னாங்க சார். சொன்னாங்களா உங்கள்கிட்ட? ஆனால் இந்த பேட் டைம்லேயும் ஒரு குட் நியூஸ் இருக்கு. ஹைஜாக் பண்ணப்போ உள்ள ஆக்சிடென்ட்ல நம்ம பையன் ஒருத்தன் வந்திருக்கான். நம்ம பையன் ஒன்னே சாதாரணமாக நினைச்சிடாரு. ஓஹோ, most notorious vice we have ever had. Oh! Oh! Peter Raghavan. Oh! Oh my goodness! Oh my god! Leaner, leaner, stronger. பயமா இருக்கா? இதுக்கப்புறம் இன்னும் பயங்கரமா இருக்கும். அவன் இஷ்டத்துக்கு பண்ணக்கூடாது, மினிஸ்டர் சொல்றாரு, மிரட்டி சொல்லியா சார்? அவன்கிட்ட மினிஸ்டர் மிரட்டினாருன்னா சொன்ன அப்புறம் உங்க பொண்ணு கொண்டாட்டி அவனே கூப்பிட்டு டெரரிஸ்ட் பண்ண மாதிரி செட் பண்ணி வச்சிருக்கோம் சார். இருந்தாலும் நீங்க பண்ற இந்த அரசியல் விளையாட்டெல்லாம் நமக்கு செட் ஆகும். Because I'm not a politician. I'm a soldier. Oh! I think the most good part, मतलब कि जो ट्रेलर को एकदम या फिर इस फिल्म को जो एक हाईलाइट करेगा वो इसका BGM है। Indeed. Amazing BGM, amazing BGM. So what say? I just want to see one thing. Can you just come back to the video? Okay. Because I just want to know the camera which it has been shot with. I think it's the new AMC camera which was actually used in again in RRR. I guess, I think in the last we'll see
कहीं जाएगा एक्सपीरियंस रेडी नाइन मैक्स से कुछ आएगा तो कैमरा रेजोल्यूशन इज डिफरेंट नॉट लाइक द they have not mentioned anything they as have such not mentioned but I'm 100% sure it's not a traditional camera what they use it for the movies what basically jo normally usme hota hai I think they have used the same camera which Rajamouli used for RRR I guess mujhe lagta hai waise because it seemed as if wahi hai one more thing is that the graphics looks top notch man I mean What is happening, man? After lockdown, things have changed completely. What I have just watched here, this is completely great. There was a time when कोई भी film Indian film कोई भी ले लो हम Bollywood ले लो या फिर South film कोई भी ले लो जब उसका VFX या फिर CGI होता था बहुत ही odd दिखता मतलब बहुत weird दिखता बाहर के लोग कुछ लोग मजाक भी उड़ाते हैं एंड समवेयर भी एक्सेप्टेड किया तो हाथ यहां तो ऐसा ही होता है दिस आई थिंक एंड आई स्टिल रिमेंबर जब रोबोट आई थी तो रोबोट के जो CGI VFX वगैरह हुआ था तो ऑब्वियसली कुछ ओवर द टॉप सीन्स थे उसमें जिसका बहुत मजाक मतलब कि इंटरनेशनल आज भी बट राइट नाउ आई थिंक जिस तरीके की ये हमारे साउथ फिल्म इंडस्ट्री जो रियलिस्टिक बना रही है जो जितना इंपॉर्टेंस वो CGI और VFX को दे रहे हैं आई थिंक अभी वी कैन प्राउडली से कि यार वी आर फ्रॉम इंडिया एंड दिस इज आवर इंडस्ट्री This is our Indian film industry, and I think they are doing an amazing and job. And it's not industry which is changing; it has already changed. It has already changed. It is already there, and people have learned that the tricks and Obviously. Tips of South film industry is always known for the content, like unki storytelling aur unke stories ke liye wo hamesha jani jati hai. या एक्शन वगैरह वगैरह सब थोड़ा ओवर द टॉप होता था जिसकी वजह से लोग क्रिटिसाइज करते थे लेकिन इट वाज अ मसाला एंटरटेनर लेकिन राइट नाउ आई थिंक वो भी चेंज हो चुका है राइट नाउ जो जिस तरीके का एक्शन बना रहे हैं हजम कर पा रहे हैं हम लोग एंड आई थिंक वो अभी इट हैज बीन अ परफेक्ट थिंग जो एक जो वो मिर्च और नमक की जो कमी थी वो भी पूरी हो चुकी है एंड आई थिंक नाउ दे आर गोइंग ऑन इंटरनेशनल गैप बिटवीन द टॉप नॉच एक्शन जो ओवर द टॉप कहते हैं वो एंड द स्टोरी वो जो गैप कहीं कहीं होता था वो अनरियलिस्टिक और रियलिज्म के जो बीच में जो गैप थी उन्होंने वो फिल कर दी है एंड टॉकिंग अबाउट बीस्ट ऑफ कोर्स मैन विजय तलपति मैन एंड देर वाज वन गाय हु वाज टेलिंग मी लाइक ही इज द किंग एंड ही इज गोना ब्रेक इट ही इज गोना ही इज अ मास देयर इज नो डाउट कि ये फिल्म तमिलनाडु में तो छाने वाली है KGF का कितना भी बड़ा कॉम्पिटिशन हो तमिलनाडु इज गोना किल इट तमिलनाडु से ही सिर्फ इसका कम से कम 150 to 200 crore आ जाएगा ये गारंटी है बिकॉज 150 to 200 ऑब्वियसली यार यू रिमेंबर मास्टर में धमाल बन चुका था वहां पर तमिलनाडु में आर यू श्योर 150 to 200 वेरी बिग अमाउंट आई डोंट थिंक सो राइट नाउ they are doing it I think master have crossed almost 360 crores or 370 crores something waisa and I think this is a pan india film I exactly don't know maybe this is a pan india film I don't think it's a pan india film to shayad 500 bhi you know for vijay talapati vijay jaise actor ko 500 bhi koi bhi dikkat hai nahi right now ke zamane kyunki obviously north audience are preferring south films zyada so but still let's see wo 14 april jo bhi decision hoga us waqt dekha jayega but I think bahut dinon ke baad koi bhi film ka trailer aisa dekha hai jahan par story ko bahut reveal kiya gaya hai you know the exact what is going to happen lekin आई थिंक देर इज अ कैच इन दिस के कोई भी साउथ फिल्म का ट्रेलर अगर इतना रिवीलिंग हो रहा है तो देर विल बी समथिंग हिडन इनसाइड कुछ ना कुछ ऐसा ट्विस्ट है जिसकी वजह से कॉन्फिडेंट के वजह से उन्होंने बेच दिया है ट्रेलर को क्योंकि ट्रेलर की स्टोरी डेफिनेटली साउथ में ऐसा होता नहीं कि स्टोरी पूरी रिवील की जाए यहाँ पर स्टोरी रिवील हो रही है तो डेफिनेटली दे विल बी समथिंग जो कि आई थिंक उनके पास वो ट्रेजर था सिर्फ उसी के भरोसे पर उन्होंने पूरी स्टोरी रिवील कर दी है कि ये नहीं भाई ये ट्विस्ट है हमारे पास देखा जाएगा बाद में करके And did you realize one scene wherein he was cutting off the people? हाँ that लगा कि इसमें और कुछ power थोड़ा चाहिए था. Did you feel so? जब मार रहे थे. When he was actually killing, there were people surrounded and he was killing each and every one line से. Before he says कि are you getting scared? It's just the beginning what he says. So उससे पहले when he kills. I know. I got वो जो blood निकलता है. Did you feel that was like he was putting very less energy there and it was not even seeming like he actually is doing it. माई गुडनेस
इतना एक्शन रिवील कर दिया है तो ये भी रिवील करेंगे यहाँ पे क्या होता है, बट वहां उन्होंने कट कर दिया वहां पे. दैट एज यू सेड कि दैट मींस कि दे नो दे आर रिवीलिंग टू मच, दे नो दे आर रिवीलिंग टू मच एंड दे नो दे हैव समथिंग, जो कि दे हैव समथिंग व्हिच शी शुड हैव टू ऑफर ऑब्वियसली. एंड दलपति विजय इज अमेजिंग हाउ यंग ही लुक्स, आई एम अमेज्ड विद बाय द वे ही लुक्स. ओनली हिज हेयर्स लुक ग्रे, बट उनका जो ग्रे लुक होता है वो भी एकदम अमेजिंग होता है. एग्जैक्टली, आई थिंक आई एम सीइंग हिम फर्स्ट टाइम इन अ ग्रे लुक, जो कि ग्रे जो उनकी दाढ़ी में सब है वो पहली बार देख रहा हूँ मैं. एंड ये तो आजकल तो पूजा हेगड़े आलू बन चुके हैं हर एक पिक्चर में थोड़ी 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 थोड़ी, बट आई डिडंट सी हाउ मच हियर, सिर्फ एक ही सीन थी ना उनकी, एक ही सीन थी वहाँ पे. हाँ, सो आई थिंक उनका कुछ ज्यादा है नहीं. अगेन इट्स आउट एंड आउट द तलपति विजय विजय शो. एंड या वी गोना एक्सपेक्ट समथिंग बिग. एंड ऑफ कोर्स सी एज फार एज द मैटर, लेट्स क्या बोलते हैं, एड्रेस द एलिफेंट इन द रूम, लाइक विच मीन्स क्या KGF और बीस्ट का जो क्लैश हो रहा है, लेट्स एक्सेप्ट के इट्स अ क्लैश. लेट्स नॉट से, लेट्स नॉट बी यार हम दोनों मिल जाएंगे, भाई बंधु हैं हम दोनों पिक्चर. नो, इट्स अ क्लैश एंड इट हैज टू हैपन. क्लैश होता है शॉमी का और ओप्पो का भी, एप्पल का सैमसंग का होता है क्लैश. एंड वेन देर इज अ क्लैश दैट्स वेन, एंड वेन दैट्स वेन दे थिंक वॉट दे आर गिविंग इज बेस्ट. लाइक पीपल कम फॉर द क्लैश ओनली विद देयर बेस्ट. Yes. ऐसा नहीं कि क्लैश वी कैन नॉट, जर्सी एंड बीच इज नॉट अ क्लैश, जर्सी एंड KGF इज नॉट अ क्लैश, नॉट अ क्लैश. सो ओके, इट्स अ सुसाइड अटेम्प्ट बाय देम, वो सुसाइड कर रहे हैं. जर्सी वाले बहुत बड़ा कदम उठा रहे हैं, बट आई थिंक शाहिद की फैन फॉलोइंग की तरफ से वो नॉर्थ में अच्छा करेगी, बट साउथ में करना मुश्किल है. मुश्किल इज नॉट पॉसिबल, नहीं है पॉसिबल नहीं है ऑब्वियसली यार, द होल नॉर्थ हैज गॉन मैड अबाउट KGF. बट यार देयर वाज वन फिल्म जो कि इनके साथ क्लैश होने वाली थी, दैट वाज आमिर मामोस लाल सिंह छड्डा. शायद वो फिल्म आती तो कंपटीशन दे पाती इन लोगों को, और वो ऑफिशियल थी, बट यार दे हैव यू नो शिफ्टेड देयर, उन्होंने अपना. हां, लेकिन जब उन्होंने अनाउंस किया था ही वॉज वेरी कॉन्फिडेंट अबाउट दिस, कि नहीं मैं आ रहा हूँ 14 अप्रैल, देयर वॉज सम फेस्टिवल ऑफ पंजाबीज और उनका कैरेक्टर पंजाबी है उसमें, तो मैं नहीं वही दिन आना है करके बोल रहे थे. बट स्टिल आई थिंक कुछ ने हुआ है, एंड ऑलरेडी उन्होंने KGF वालों से बात भी की थी कि मैं आ रहा हूँ ऐसे, KGF वालों ने एक्सेप्ट भी किया था उसे, एक मीटिंग भी हुई थी, देन अगेन सडनली ही शिफ्टेड. अगेन द थिंग इज के इफ यू रिमेंबर KGF हैज KGF डिड अ कॉम्पिटिटिव क्लैश विद जीरो लास्ट टाइम. And Zero actually failed. KGF actually won. Yes. Whereas Zero का जो promotion था वो बहुत extensively किया गया था. And बहुत सारा उसमें अजयपुर की music दी गई थी. Lot of VFX इस्तेमाल किया गया था. It was an amazing high budget movie थी. आनंद एल रॉय की पहली बार उतना पैसा दिया गया था उनको. Whereas KGF was hit only because of his trailer. Yes. And nothing else. Only because and of trailer it KGF was. का जादू स्टार्टिंग में नहीं चला था. KGF का जादू स्टार्टिंग की वन वीक नहीं चला था नॉर्थ में सब. साउथ में डेफिनेटली क्रेज बढ़ गया था, बिकॉज स्पेशली इन कर्नाटका भी यू नो ऑडियंस जितनी यश को जानती थी जा रही थी, लेकिन वो जो बाद में एकदम टूट पड़े थिएटर्स में उस तरीके का कमाल नहीं हुआ. जैसे कि उसके एक अच्छा रिस्पॉन्स आया, अच्छे गुड टॉक्स हुए मार्केट में, फिल्म की तारीफें चली, उसके बाद सडनली KGF का माहौल चेंज हुआ. एंड आई स्टिल रिमेंबर कि मैंने भी वो फिल्म एक हफ्ते के बाद शायद देखी थी, बिकॉज जब मैंने पता चला ये KGF ओ इतनी बड़ी फिल्म आई है, आई वॉच इट लाइक फर्स्ट डे फर्स्ट शो बिकॉज वी वर वेरी सो एक्साइटेड. लेकिन अब वन ट्रेंड इज कि KGF का जो क्लैश अभी है यहाँ पे, इट ऑल डिपेंड्स कि हुज कॉन्टेंट इज बेस्ट एंड वॉट इज गोइंग हैपन ऑफ कोर्स. लेकिन यस, हाँ ऐसा है कि इंडिया में बहुत सारे स्क्रीन्स हैं, एंड आई थिंक इट कैन बी मैनेज्ड, हो सकता है, दोनों भी कर सकते हैं लगता है. बट अगेन इट इज एक्चुअली क्या है कि थोड़ा सा सोच समझ के डिसीजन लेना चाहिए. एज ही सेड के हाउ पीपल आर गोइंग मैड अबाउट साउथ इंडियन कॉन्टेंट नाउ द आफ्टर स्पेशली आफ्टर लॉकडाउन इज लाइक अमेजिंग थिंग, वो जो एक बात है वहाँ पे, इट्स अ वेलकमिंग चेंज. बट अगेन वॉट विल हैपन हैज टू बी लाइक, इट रिमेन्स टू बी सीन हु विंस हु लूजेस और इफ दे बोथ कैन सर्वाइव. We don't know what will happen. And after the rampage RR has caused on the box office, people have actually, they actually re-established the glory of Indian cinema, and actually they have opened doors for the other movies to explore more. They have opened doors for the other movies. एक different होता ना, एक अलग एक universe को उन्होंने खोल कर रख दिया उन्होंने वहाँ पर, explore करो यहाँ से भी. Think 800 crores, think 900 crores उन्होंने कर दिया है वहाँ पर. And think VFX, think there was story. A time 300 crores were a very big amount. No, and right now 1000 crore ko bhi you know bahut chota dikha ja raha. Anyway, yeah, it was an amazing trailer, yaar. I loved the trailer, yeah. Especially I love the BGM, and I'm mad over the music, man. Kis
क्या अनिरुद्ध ने क्या काम किया है एंड या एंड द कैमरास लुक अमेजिंगली. मुझे लगता है आई एम श्योर कि एएमसी कैमरा से वो गए हैं, वो जो आजकल की जो वीएफएक्स कैमरास आ रहे हैं थोड़े हाई रेजोल्यूशन आईएमएक्स उसमें शायद किए हुए होंगे, बिकॉज रेजोल्यूशन कुछ अलग दिखा मुझे. इट हैज बीन शॉट रियली वेल ऑब्वियसली एंड कीपिंग द स्टार पावर इन द माइंड अच्छे से किया है. अच्छे से सीन्स भी होंगे, एड्रेनलिन पंपिंग सीन्स होंगे वहां पे, व्हिच आई एम एक्सपेक्टिंग. इट्स अ 3 मिनट ट्रेलर, बट 3 मिनट के ट्रेलर में बहुत ज्यादा रिवील हुआ है. इट वाज गुड एंड इट वाज अमेजिंग ट्रेलर, आई लव्ड इट. आई थिंक बहुत लोगों का एक कंप्लेंट रहेगा कि स्टोरी रिवील कर दी गई है, बट आई थिंक कुछ ना कुछ कैच होगा ही इसमें. सो या दिस वाज आवर रिएक्शन ऑन बीस्ट ट्रेलर. जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल रिंग कीजिए फॉर मोर एंटरटेनमेंट. यू कैन फॉलो अस ऑन इंस्टाग्राम, इसके लिए डिटेल्स हमने दी है. दिस इज मोहम्मद शावीज, मोहम्मद नाइट साइनिंग ऑफ.